कभी कभी क्या होता है कि हमारे घुटनों से या हमारे और किसी जॉइंट से जैसे कि कोहनी से या फिंगर से हम कभी देखते हैं कि कट की आवाज़ आने लगती है, या फिर इसको लोग कभी कभी खुद से भी करते हैं कि हम अपनी फिंगर्स को, आपने देखा होगा, ऐसे ऐसे करके कट करके लोग आवाज़ करते हैं, या फिर कुछ लोग ऐसे गर्दन से भी आवाज़ करते हैं। तो ये आवाज़ कब नॉर्मल है या कब हमें इसमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए, कंसल्ट करना चाहिए, आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि इसमें हमें किस किस विटामिन की कमी हो रही है या और कब ये एकदम नॉर्मल है और कब हमें इस पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए और हमें डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। तो नमस्कार, मैं हूं विकास और आप देख रहे हैं वीके सिंह ब्लॉग्स, जहां आपको मिलती है आपकी हेल्थ से रिलेटेड सभी जानकारी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नीचे दिख रहे लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और साथ में आ रहे बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे आपको आपकी हेल्थ से रिलेटेड सभी वीडियो मिलती रहेंगी सबसे पहले। सबसे पहले तो हम जान लेते हैं जॉइंट का फॉर्मेशन कैसा होता है। देखिए, जॉइंट का जो फॉर्मेशन होता है वो दो जॉइंट इस तरीके से आकर मिलते हैं, जहां पर दो बोन आके मिलती हैं और उसके बीच में साइनोवियल फ्लूइड होता है, जिसका हमने पिछले वीडियो में भी बात करी थी, और वो उसको दो जॉइंट को कार्टिलेज के थ्रू जुड़ा हुआ होता है वो। तो जब उस साइनोवियल फ्लूइड को हम मूव करते हैं, किसी भी जॉइंट को हम मूव करते हैं, तो उस मूव में क्या होता है कि उस साइनोवियल फ्लूइड में एयर बबल बन जाते हैं, और वो एयर बबल जब फूटते हैं, जब वो कट की आवाज़ करने लगते हैं उनके फूटने की वजह से, तो वही होता है, वो आवाज़ होती है कट की वजह। उसकी जो आवाज़ है वो साइनोवियल फ्लूइड के एयर बबल की वजह से हमें आ रही होती है। पर इसमें हमें डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए, हमें कब ज़्यादा ध्यान देना चाहिए? अगर तो आपको आवाज़ के साथ में पेन है और डिस्कम्फर्ट हो रहा है तो हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए, हमें डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। उसमें हमें कुछ सीरियस प्रॉब्लम भी हो सकती हैं। तो अगर तो हमें उस आवाज़ के साथ में, जॉइंट के मूवमेंट के साथ में पेन हो रहा है, तो उसमें हमें क्या होता है कि हमारी जो फास्ट मूवमेंट है, जो जैसे कि हमारा रनिंग है, जॉगिंग है, वो हमारी रिस्ट्रिक्ट हो जाती है, हमें पेन होने लगता है। और ये हमें होता कब है? ये हमें जो है, अगर हम ओबीज हैं, हमारा मोटापा, हमारा वजन बढ़ा हुआ है, तो भी हमें हो जाता है। ये हमें जेनेटिकली भी होता है और हमें ये इंजरी की वजह से भी हो सकता है। अगर हमें कोई चोट लगी, हमारा कोई एक्सीडेंट हो गया, तो भी हमें हो सकता है। और ये कभी कभी एज के साथ भी हो जाता है। अगर हमारा एज 50+ है तो भी देखने को आजकल मिलता है, और 60-70 में तो देखने को मिलता ही है, ये जॉइंट पेन होता है हमें। तो इसमें हमें यही है कि डॉक्टर से कंसल्ट करना है, और डॉक्टर से ज़्यादा इसमें हमें फिजियोथेरेपिस्ट की ज़रूरत है, हमें एक्सरसाइज के लिए ज़्यादा ज़रूरत है। तो इसमें एक्सरसाइज हमें करनी होती है, हमें अपने फिजियोथेरेपिस्ट से कंसल्ट करना है। तो मैंने अपने कई क्लाइंट को इसी तरीके की एक्सरसाइज कराई हैं, और जब अगर किसी को नी रिप्लेसमेंट के लिए बोल दिया गया है तो वो नी रिप्लेसमेंट भी उनको नहीं कराना पड़ा है। इसमें हमें एक्सरसाइज से ही फ़ायदा हो जाता है, यहाँ हमें नी रिप्लेसमेंट कराने की ज़रूरत जल्दी से नहीं होती है। और इसके अगर ट्रीटमेंट की बात करें तो इसमें देखिए, ट्रीटमेंट कई तरीके का होता है। इसमें कोई भी पर्टिकुलर ट्रीटमेंट रिकमेंड नहीं किया जा सकता वीडियो में, क्योंकि इस पर डॉक्टर आपको जब एनालाइज करते हैं जब भी ट्रीटमेंट किया जा सकता है। क्योंकि अगर हमको पेन किस वजह से है, सबसे पहले तो हमें ये देखना होता है कि अगर हमें वो एक्सीडेंट की वजह से है, हमें वो जेनेटिकली है, हमें वो और किसी प्रॉब्लम से हो रहा है, हमें ओबियस होने की वजह से हो रहा है, तो वो हमें उसी के हिसाब से ट्रीटमेंट दिया जाता है, उसी के हिसाब से हमें जो मेडिकेशन दिया जाता है। इसलिए अभी वीडियो में कोई भी दवाई रेकमेंड करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। और अक्सर ये पेन जो देखा गया है वो नीज में होता है, घुटनों में होता है। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि हमें सीढ़ियों में चढ़ने में भी प्रॉब्लम होती है, हमें चलने में भी प्रॉब्लम होती है, क्योंकि हमें वो पेन होने लगता है। तो उसके लिए हमें क्या करना है कि हमें तुरंत से अपने डॉक्टर को कंसल्ट कर लेना है, और हमें इसे इग्नोर नहीं करना है। इस पेन को हमें बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। अगर तो आपको उसमें दर्द है तो हमें इग्नोर बिल्कुल नहीं करना। दर्द नहीं है तो आप उसको थोड़ा अभी के लिए टाल सकते हैं, पर फिर भी उस पर हमें ध्यान तो देना ही चाहिए। और कभी कभी हमें कैल्शियम की कमी की वजह से भी हो जाता है, और कभी कभी विटामिन डी की कमी की वजह से भी हो जाता है। तो हमें कैल्शियम के लिए डाइट जो लेनी चाहिए अपनी, और विटामिन डी के लिए डाइट लेनी चाहिए, उसके सप्लीमेंट्स भी हमें कई बार लेने होते हैं। तो उसी से हम इसको अपने हील कर सकते हैं। अगर डाइट की इसमें बात करें तो कई बार देखा गया है कि लोग जब ओवरवेट हमें होता है तो हम उसके लिए नींबू पानी या फिर और सारी खट्टी चीज़ों का यूज़ शुरू कर देते हैं वेट को कम करने के लिए, और उसके बाद हमें ऐसा पेन स्टार्ट हो जाता है। तो इसमें हमें यहाँ पर खट्टा जो है, हमारा नींबू पानी तो तुरंत हमें बंद कर देना है, और हमारी डाइट में जो भी खट्टी चीज़ें हैं उनको भी हमें कम कर देना है, और हमें लहसुन का प्रयोग ज़रूर करना है। हम अपनी डाइट में लहसुन को ज़रूर ऐड करके रखना है। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर जरूर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें, और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं ऐसे ही आपके हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस चैनल पर लाता रहता हूँ।